अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गोदरेज की वॉशिंग मशीन है, देख सकते हैं काफ़ी गंदगी थी इसके अंदर। और ये सर्विसिंग करने के बाद देख सकते हैं काफ़ी सर्विस किए हैं अच्छे से, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत गंदगी अंदर रह ही जाता है। लेकिन ये देख सकते हैं बाहर के हिस्से में जहाँ तक दिखता है वहाँ तक क्लीन हो जाता है। और ये फिल्टर है, देख सकते हैं पूरा क्लीन हो गया है। ये फिल्टर है, ये भी पूरा क्लीन हो गया है। और देख सकता हूँ जाली ये भी क्लीन है। और उसके बाद पीछे जाली ये ड्रेन बेल्ट रहता है, यहाँ से पानी लीकेज हो रहा है। तो बाकी ये पाइप से जो पानी बहता था वो बंद हो गया है।